ठीक है ना, सिर्फ। जी बेटा देखो हम बात करते हैं क्वाड्रेटिक में। आपके पास सॉल्विंग के लिए क्वेश्चन क्या कि सॉल्व द क्वेश्चन x प्लस 1/x इक्वल्स टू 25 टाइम्स 1/25 इफ x इज नॉन जीरो। ठीक है बेटा, तो हाउ टू सॉल्व सच टाइप ऑफ इक्वेशन, तो आपने कहा था, तो ये इस टाइप का सवाल एम में आ चुका है लास्ट टाइम। कैसे करना देखो, ये बाय द क्रॉस मल्टीप्लाइंग x इंटू एक्स स्क्वायर प्लस 1/x, तो बाय द एलसीएम। अब देखो 25 से कितना बेटा 625 प्लस का 1/25, तो बाय क्रॉस मल्टीप्लाई आपने कहा 25x² प्लस का 25 बराबर दिस। अब इस बेटा करेंगे ट्रांसपोज, ठीक है, तो ये माइनस का हो जाएगा प्लस का 25, तो बन गया आपके पास सिंपल क्वाड्रेटिक इक्वेशन। यू कैन सोल्व बाय फैक्टर मेथड। अब देखो तुमने कहा था 25 सा कितना बेटा 625, तो अब इसके बारे में आपके पास आ गया कि सर 625 मतलब ये हुआ 625 1 सा, ठीक है बेटा, तो इसका जो प्लस होगा देखो 626 आ जाएगा। तो मैंने कहा आपसे 25x² 625 माइनस का 1 प्लस के 25, फिर आपने कहा यहां से 25x कॉमन, यहां से 1 कॉमन, तो x माइनस 25 ब्रैकेट अगेन कॉमन, तो दिस माइनस का 1, तो देयरफॉर यहां से मिलेगा आपको x का वैल्यू, एक बार तो आप इसे 0 करेंगे बच्चों, और नेक्स्ट टाइम दिस 1 0। अब देखो बेटा, तो ये फ्रॉम द फर्स्ट फैक्टर x आपके पास अगर 25 एंड फ्रॉम द सेकेंड, ठीक है भैया, तो x इक्वल्स टू 1/25, तो देयर आर 2 आंसर। अब देखो जी बेटा, अब हम बात करेंगे बेटा इसमें नेक्स्ट पॉइंट क्या हमारे पास, नेचर ऑफ रूट्स, किसका, ऑफ ए क्वाड्रेटिक इक्वेशन। जैसे नेचर ऑफ रूट्स की बात आई, तो इसका मतलब ये हुआ, आपने पढ़ा था कंसीडर अ क्वाड्रेटिक इक्वेशन ax² प्लस bx प्लस c बराबर 0। तो आपने कहा था कि देन हम एक निकालते थे इसकी वैल्यू ऑफ x फ्रॉम द फॉर्मूला माइनस ऑफ b प्लस एंड माइनस अंडर रूट b² माइनस का 4ac अपॉन 2a। तो जो हमारे पास ये एक एक्सप्रेशन है पूरा, इसमें जो रूट का ये नंबर है ये वाला दिस वन, इसका मैं एक नाम पढ़ा था बच्चों कि द एक्सप्रेशन b² माइनस 4ac is called discriminant, and is सम नोटेशन बच्चों, उसका नाम होता है डेल, यानी कि डेल्टा, या फिर आपका मन करे तो कैपिटल डी, जिसका नाम है डेल्टा। इन शॉर्ट मैं उसको डेल बोलूंगा। तो हमें याद हो गया डेल इक्वल्स टू बच्चों b² माइनस 4ac। इसका मतलब क्या हुआ कि सर ये दो नंबर का डिफरेंस आ रहा है, b² माइनस 4ac, तो जब दो नंबर का डिफरेंस है तो हमें ये मालूम हो चुका है इसके बारे में कि इसकी जो बातें हैं हमारे पास बच्चों, या तो डिफरेंस प्लस में आएगा, या फिर ये डिफरेंस बच्चों माइनस में आएगा, या फिर ये डिफरेंस बेटा किस में आएगा 0 आएगा। कैसा आएगा देखिए, प्लस कब होगा कि सर जब पहला वैल्यू इज मोर देन द सेकंड वैल्यू, जैसा हमने पढ़ा था बचपन में एक नंबर 5 माइनस का
3 है, तो उसका डिफरेंस प्लस का 2 कब आया? जब पहला नंबर बड़ा है सेकंड वाले से। एक वैल्यू 0 तब आती जब दोनों इक्वल होता है। ऐसे ही ये कोई नंबर है तो देखो इसका डिफरेंस माइनस में आया बेटा। तो मैंने आपको तीनों बातें बता दी एग्जांपल लेकर कि दो नंबर का डिफरेंस कैसे आती है, प्लस या माइनस या जीरो। अब उसी पर हम बात करेंगे, उसी का नाम था नेचर। क्यों ऐसे हम बात कर रहे हैं बच्चों? क्योंकि यहाँ पे जो रूट की जो नंबर ये लिखा हुआ है रूट में, तो इसकी वैल्यू तो पॉजिटिव आएगी या फिर इसकी वैल्यू नेगेटिव आएगी या फिर इसकी वैल्यू जीरो आएगी। उसी बारे में हम बात करते हैं। तो देयर आर 3 केसेस, प्लस कब होगा, माइनस कब होगा एंड जीरो कब होगा। ठीक है, अब देखो तो ये हमसे कहता है इसके बारे में। फर्स्ट केस, कि इफ डेल इज पॉजिटिव देन, हमने कहा कि अगर हमारा जो डेल का वैल्यू है अगर ये प्लस आता है तो इसका क्या मतलब हुआ? जी बेटा देखो, तो जो ये आपके पास डेल है, तो अब हमारे पास क्या बात है इसमें कि जब डेल है तो उसमें क्या लिखा है इसके बारे में? इफ डेल इज पॉजिटिव देन रूट्स आर रियल एंड डिस्टिंक्ट, मतलब डिफरेंट। सेकेंड केस बनेगा बच्चों हमारे पास, इफ डेल इज इक्वल टू जीरो then roots are real and equal। लास्ट वन जो पढ़ोगे कि इफ डेल इज नेगेटिव देन रूट्स आर, क्या लिखा आपसे बच्चों? इमेजिनरी और नो रियल रूट्स। मतलब इमेजिनरी वैल्यू रियल नहीं होगा। तो हमारे पास दो बात आई थी इसमें, रियल एंड नॉन रियल। तो बच्चों ये कहता है कि जब उसका डेल जीरो हो जाए या पॉजिटिव तो रूट्स आर रियल, लेकिन पॉजिटिव है डेल तो मैं कहूंगा रूट्स आर रियल एंड डिस्टिंक्ट। इफ इट इज जीरो तो रियल एंड इक्वल, बट इफ डी इज नेगेटिव तो आप कहेंगे रूट्स आर इमेजिनरी या कॉम्प्लेक्स और नो रियल रूट्स। तो उसके मैं 3 सिंबल बनाकर लिख देता हूं यहां शॉर्ट में, 1 by 1 कि व्हेन डेल इज मतलब बी स्क्वायर माइनस 4ac, पहला केस तो ये था पॉजिटिव होने के वाला बच्चों, मोर देन जीरो। सेकेंड केस मैंने लिखा आपके पास बेटा डेल बराबर बी स्क्वायर माइनस 4ac का वैल्यू जीरो। और जो तीसरा केस था आपके पास कि सर इसका वैल्यू जो आएगा हमारे पास लेस देन जीरो आएगा। ये 3 केस हैं आपके पास। बड़े हमारे पास अगर अलग क्वेश्चन क्या आया अभी, बेस्ड ऑन द नेचर ऑफ रूट्स का क्वेश्चन है, फाइंड द वैल्यूज ऑफ k इफ द या फॉर विच द गिवन इक्वेशन हैज रियल एंड इक्वल रूट्स। अब देखो कैसे, अगर मैं फर्स्ट की बात करूं कि हाउ टू गेट द फर्स्ट वन। अब देखिए, फॉर द इक्वेशन आपने कहा था इट हैज रियल एंड इक्वल रूट्स। तो आपने कहा था कि फॉर रियल एंड इक्वल रूट्स क्या था बेटा आपके पास? बी स्क्वायर माइनस 4ac बराबर जीरो। तो पहले आप क्या करें इसके बारे में, इसका एबीसी निकाल लें यहां से। सर a का वैल्यू 2 है, व्हेन वी कंपेयर
b is -10, c is +k। तो जस्ट पुट ऑल द वैल्यूज हेयर। तो आपने कहा बेटा इसमें -10 का स्क्वायर 4 इंटू 2 इंटू के बराबर 0। ये पॉइंट नहीं बच्चों, ये है मल्टीप्लाई का साइन। आपने कहा 10 का स्क्वायर 100, 4 2 ज़ा 8 बराबर 0। तो बेटा k बराबर 100 अपॉन k। मैंने कहा आपसे 4 2 ज़ा 8, 5 ज़ा 20 एंड 4 2 ज़ा 8। तो आपके पास क्या आ गया a का वैल्यू, सॉरी k का वैल्यू 25 अपॉन 2। तो बेटा तो जैसे हमने भी फर्स्ट किया था, नाउ विल डिस्कस द सेकंड, थर्ड, फोर्थ एंड फिफ्थ। तो पांचों बिल्कुल ऐसे ही हो गया आराम से। नाउ आई एम डूइंग द सिक्स्थ वन। इसे कैसे करना है, देखो पहली बात तो ये है, ये x² प्लस k टाइम समथिंग आ रहा है, फिर प्लस का 2 आ गया। अब देखिए ये k इंटू समथिंग x तो आ गया, लेकिन यहाँ पे एक c वैल्यू आ रही है एक्स्ट्रा। तो पहले आप इसको एक्सपेंड करेंगे। कैसे, देखो k से मल्टीप्लाई, अब k टाइम्स ऑफ दिस एंड 1। तो मैंने कहा k टाइम k माइनस 1 और प्लस के बच्चे 2 बराबर 0। तो ये मेरे पास पूरी c फैमिली आ गई बेटा एज ए कांस्टेंट टर्म, क्योंकि हमने पढ़ा था फॉर द क्वाड्रेटिक इक्वेशन क्या, ax² प्लस bx प्लस का c बराबर 0, यानी कि वो abc में होना चाहिए। a कौन होता है, x² का कोएफिशिएंट, b इज द कोएफिशिएंट ऑफ x, c इज द नंबर एज ए कांस्टेंट वैल्यू। अब देखिए तो ये मेरे पास abc में आ चुका है। व्हेन यू कंपेयर, तो बच्चों a का वैल्यू 1 है, b हमारे पास है 4k एंड द c फैमिली k टाइम k माइनस का 1 प्लस के 2। ठीक है, एक्सपेंड करोगे तो क्या मिल जाएगा यहां से भैया, k² माइनस का k प्लस का 2। तो आपने फिर वही लिखा था कि सर फॉर द रियल एंड इक्वल रूट्स उसका d बराबर 0, मतलब b² माइनस 4ac। तो बच्चों b तो मेरे पास है 4k, उसका वैल्यू 1 इंटू सी, k² माइनस k प्लस 2 बराबर 0। तो बच्चों कितना बड़े 16, 4 टाइम मैंने कहा डिवाइड बाई 4, तो 4k² माइनस का ये हट जाएगा, तो ओनली दिस ब्रैकेट एज इट इज बराबर 0। इसको आप थोड़ा ओपन कर लो ब्रैकेट, तो 4k² माइनस k² प्लस का k माइनस 2 बराबर 0। तो जस्ट अरेंज ये 3k², तो वापस आपने कहा सर इट इज ए क्वाड्रेटिक इक्वेशन अगेन इन टर्म्स ऑफ k, तो इट इज ए क्वाड्रेटिक इन k। इसको आप फैक्टर्स निकाल के आराम से आ जाएगा फैक्टर से। देखो तो 3 2 = 6 और उनका डिफरेंस मेरे पास आ रहा है बच्चों 1। तो मैंने कहा 3k² प्लस 3k माइनस के 2। आपने कहा 3k इज कॉमन, तो k प्लस का 1 माइनस का 2 ब्रैकेट इज कॉमन। तो बेटा इधर फर्स्ट फैक्टर 0 और सेकंड वन 0। तो फ्रॉम दिस पार्ट k बिकम्स -1 एंड यहां से आएगा 3k बराबर 2, तो k बराबर अपॉन 3। ठीक है, तो ऐसे ही अब हम बना लेंगे लास्ट, दैट इज द 7th, सेम एज द 6th वन। जी बेटा देखिए एक नया सवाल है, रूट्स ऑफ द इक्वेशन आर इक्वल देन वैल्यूज ऑफ k आर। क्या मतलब हुआ, इस इक्वेशन के रूट्स अगर इक्वल हैं तो आपको इस k का वैल्यू फाइंड करना होगा। इन ऑप्शन में देखना होगा विच वन इज करेक्ट। लेकिन ये आ चुका है एमयू के अंदर, यह होता हमारा एनसीईआरटी का, तो कोई बड़ी बात नहीं है। तो क्वेश्चन है हाउ टू सोल्व। तो आपको याद था कि सिंस रूट्स आर इक्वल तो d बराबर 0 होना चाहिए। तो मुझे तो क्लिक हो गया, 4 इक्वल रूट्स
हमारा डी क्या होगा बच्चों 0 होगा। लेकिन सबसे पहले एक टास्क और आया कि व्हेन इट इज ए क्वाड्रेटिक, तो बड़ा यहाँ पे एक चीज आ रही थी इसका कोएफिशिएंट, जो उसका कैपिटल ए मैं लिख रहा हूं यहां पर, ये क्या होना चाहिए था, पहले आपने पढ़ा था सर दिस थिंग इज नॉन जीरो। तो बच्चों इसका ए कौन है बेसिकली, अगर उसको कंपेयर करने लगूं, ए है मेरे पास k माइनस 12, बी मेरे पास है 2 टाइम k माइनस 12, सी मेरे पास है 2। तो मैंने कहा था कि ए कैन नॉट बी 0। क्या मतलब है इसका, सर फ्रॉम दिस पार्ट k का वैल्यू 12 नहीं आना चाहिए। सबसे पहली बात क्यों, फॉर एनी क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन और इक्वेशन लीडिंग कोएफिशिएंट कैन नॉट बी 0। तो अगर कोई नंबर होता 2 3 5 वो तो आपको समझ में आ जाता है, लेकिन यहां पे क्या हो रहा है बच्चों, ये ब्रैकेट में एक अल्फाबेट का डिफरेंस आ रहा है विद सम नंबर, तो पता चला ये 0 नहीं होना चाहिए। अभी कहां पे नहीं होगा, 12 पर। क्यों भाई, अगर ये 12 रख दू k का वैल्यू 12 माइनस 12 0 हो गया, तो ये तो लीनियर बन गई, तो क्वाड्रिक नहीं है। तो पता चला मुझे ऑप्शन में ये मेरा कभी नहीं हो सकता और ये वाला भी कभी नहीं सकता, तो मुझे 2 ऑप्शन तो डिलीट करने आ गए। तो मेरा डी भी गलत है और मेरा ए भी गलत है। अब इधर बी हो सकता है या मे बी सी हो सकता है, बट आई एम नॉट श्योर विच वन इज करेक्ट। अब इसी को काम करना है। अब देखिए कि सर व्हेन द डी 0, तो बच्चों लगा फॉर्मूला बी स्क्वायर माइनस 4ac, इसका भी है मेरे पास 2 टाइम k माइनस 12 का होल स्क्वायर 4 टाइम a इनटू c। क्या देखते हैं आप, ये 2 का स्क्वायर 4 हो गया, मल्टीप्लाई में 2 एज इट इज मैंने बेटा कॉपी कर दिया है। तो मैं क्या देखता हूं बच्चों, इन दोनों डिफरेंस में एक बात समझ में आ गई, यहां से 4 भी कॉमन आ रहा है, एक ब्रैकेट भी कॉमन आया, तो 4 टाइम k माइनस 12 कॉमन, तो ओनली वन फैक्टर इज देयर k माइनस 12। ठीक है बेटा, देखो जब 4 कॉमन है तो 4 तो यहां पर आ गया, एक ब्रैकेट तो ओनली वन ब्रैकेट इज देयर, और माइनस का 2 ओनली बराबर 0। तो मैंने कहा 4 टाइम्स दिस एंड k माइनस 14, क्योंकि 12 माइनस के 2 भी माइनस का कितना हो गया, माइनस के 14। तो मैंने कहा 2 फैक्टर का मल्टीप्लाई 0 हो रहा है, तो आपने पहले कहा था इधर फर्स्ट थिंग 0 और सेकंड वन 0। तो मुझे याद हुआ कि यहां से आया 12, तो मैं कहूंगा बड़े प्यार से रिजेक्ट। क्यों, आपने पहले कहा k कैन नॉट बी 12 इन दिस प्रॉब्लम, तो ये तो फेल हो गया, तो ओनली k बिकम्स 14। तो देखो मेरे पास जो ऑप्शन है 14 वाला वो कौन सा बच्चों, बी ऑप्शन। तो आंसर इज बी ऑप्शन। बस ये बताने की बात थी, क्योंकि आप क्या कहते हैं सर 12 भी है, फॉर नहीं बेटा ओनली वन वैल्यू आई दैट इज 14, क्योंकि ये तो फेल हो गया बाय द डेफिनेशन। तो बेटा इसको हम एक चीज और कल डिस्कस करेंगे नेक्स्ट क्लास में, इनइक्वालिटी बेस्ड क्वेश्चन होंगे, सम ऑफ द कोएफिशिएंट। इसका मतलब क्या कल बताऊंगा, मतलब इन द नेक्स्ट क्लास कॉमन रूट्स के बारे में क्वेश्चन आपको आता है एमी में, उस पर हम कल डिस्कस कर लेंगे, या मे बी द नेक्स्ट टू नेक्स्ट लेक्चर, एंड ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ इक्वेशन। तो ये 4 हेडिंग है, इन्हें आप नोट डाउन कर लो, विल डिस्कस टुमारो।